अरे सुनो, हाँ। मैंने सुना था तुम स्कूल के टाइम में बहुत सारे जानवरों की आवाज़ निकाल लेती थी। हाँ, क्यों नहीं। तो चलो मैं इसका टेस्ट ले लूँ। हाँ, क्यों नहीं। तो मैं कुछ भी पूछूंगा, तुम बकरी की आवाज़ में जवाब देना मुझे। ठीक है। तुम में और मुझ में लड़ाई कौन करता है? मैं। तुम में और मुझ में शॉपिंग कौन ज़्यादा करता है? मैं। तुम में और मुझ में पैसे ज़्यादा कौन खर्च करता है? मैं। नए नए कपड़ों का शौक किसको है? मैं। हर महीने घूमने की जिद कौन करता है? मैं। अरे वाह, मज़ा आ गया तुम्हारा टैलेंट सुन के। मैं शेरनी भी बहुत अच्छी बनती हूँ। बस ठीक है। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता